Hey folks, welcome to Digimento Education. This is Analog Electronics and Circuits Lecture 10. Hopefully you must have gone through all the lectures that I covered before from Lecture 1 to Lecture 9 and are well versed with the concepts that are covered in them. If you haven't gone through all the lectures before, please go through them first and then hop on to this lecture. Otherwise you won't be able to get the real essence of what we have covered till now. Okay? So, please hit the like button, share and subscribe to our channel and write down your comments below in the comment section. If you have any doubt, please do write your comments below and hit the like button if you really like the video. So, in the last lecture, we basically ended our discussion with the introduction to the Zener regulator. I had given you a brief description, a succinct description over how we use a Zener diode and how it is used as a voltage regulator. Okay, so jo humne kuch basics discuss kiye the last class mein, usme se humne we quickly ran across the basic concepts behind the usage of Zener diode as a shunt regulator. Is class mein hum log kuch examples ke saath start karenge, and then we shall see how can we basically model the Zener diode in many applications, in many examples, in many problems. Okay, hum examples ke saath start karte hain jisse ki aapko aur zyada clarity mil jayegi. Let's have a look at the first example. In the circuit shown Zener diode has a breakdown voltage of 6 volts. To hame paas kya kya hai, vz de rakha hai 6 volt ka, and knee current of 5 milliampere. IZ knee current, which is the minimum current that can flow across the diode, is 5 milliampere. Maximum power dissipation allowed through the diode is 300 milliwatt. You are given the minimum power rating of maximum allowed power dissipation, so we have P max as 300 milliwatt. Calculate the range of load current over which the output remains regulated. Okay, अब चूंकि हमारे पास देखो नी वोल्ट नी करंट तो है, हमें आप पी मैक्स के जरिए आई मैक्सिमम निकालना है, द मैक्सिमम जीनर करंट दैट कैन फ्लो अक्रॉस इट. ओके, सो वी हैव वी जेड इनटू आई जेड मैक्सिमम. ओके, दिस विल बी 300 मिली वॉट. सो आई जेड मैक्सिमम विल बी इक्वल टू 300 इनटू 10 टू द पावर माइनस 3 डिवाइडेड बाय व्हाट इज वी जेड. वी जेड इज 6, सो वी गेट आई जेड मैक्सिमम as 50 milliampere. तो यहाँ से हमें पास IZ maximum आ गया. Okay, so अब हम देखते हैं कि IS क्या होगा. IS will be equal to VS minus VZ upon RS. Okay, जो IS current है, ये वाली IS current will be equal to 9 minus VZ upon RS, which is 9 minus 6 upon RS is 50 ohm. This will be equal to 60 milliampere. तो हमारे पास भाई IS भी आ गया. Now हमारे पास equations पता हैं कि IS will remain constant if maximum current flows across the Zener diode and minimum current flows across the load. ठीक है, तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं कि आई एल मिनिमम कितना हो जाएगा, विल बी इक्वल टू आई एस माइनस आई जेड मैक्सिमम. अंडरस्टूड? सो आई एल मिनिमम विल बी इक्वल टू 60 माइनस आई जेड मैक्सिमम. व्हाट इज आई जेड मैक्सिमम इज 50, सो वी गेट 10 मिली एम्पियर. अंडरस्टूड? ऑल्सो आई एस इज इक्वल टू IZ minimum, which is a knee current, plus IL maximum. अगर किसी एक ब्रांच में मैक्सिमम करंट जारी है तो जाहिर सी बात है कि दूसरे ब्रांच में मिनिमम करंट जाएगी. कीपिंग IS कांस्टेंट, सो वी कैन से दैट IL मैक्सिमम विल बी इक्वल टू IS माइनस IZ मिनिमम. सो IS कितना है 60 माइनस IZ मिनिमम. नाउ IZ मिनिमम कितना है 5 मिली एम्पियर, सो वी गेट 55 मिली एम्पियर. सो हमारे पास आई एल की रेंज क्या आ गई, शुड बी लेस देन और इक्वल टू 55 मिली एम्पियर
and should be greater than equal to 10 milliampere. So this is the particular range for which your Zener diode will act properly. So is range ke liye aapka Zener diode properly act karega. To iska answer kya ho gaya? Ye ho gaya. Understood? Now let's have a look at the next question. In the voltage regulator shown, the load current can vary from 100 milliampere to 500 milliampere. आपको रेंज दे रखी है IL की जो कि 100 मिली एम्पीयर से 500 मिली एम्पीयर के बीच में वेरी कर रही है. अज्यूमिंग दैट द Zener डायोड इज आइडियल, द वैल्यू ऑफ R इज व्हाट? द वैल्यू ऑफ R, हमें R की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी. ठीक है, सो अब चूंकि हमारे पास दे रखा है IL जो कि वेरी कर रही है 500 मिली एम्पीयर से 100 मिली एम्पीयर के बीच में, सो हम कह सकते हैं कि अब चूंकि इसमें बोला गया है कि जो आपका ये डायोड है इज बेसिकली आइडियल, अज्यूमिंग दैट द Zener डायोड इज आइडियल, आइडियल डायोड है एंड वी डू नॉट नो एनीथिंग अबाउट द नी करंट फ्लोइंग थ्रू द डायोड. सो अज्यूम करते हैं कि अगर डायोड आइडियल है तो वी अज्यूम कि जो नी करंट है डायोड की वो 0 मिली एम्पियर है. डायोड की नी करंट इज 0 मिली एम्पियर वो हम अज्यूम कर लेते हैं बिकॉज सिंस इट इज Zener डायोड इज आइडियल. आइडियल केस के अंदर यू हैव टू अज्यूम Zener डायोड का जो नी करंट है दैट्स बेसिकली 0 एम्पियर. आर जेड भी 0 होगा, 0 ओम कोई भी रेजिस्टेंस ऑफर नहीं करेगा, हमें आर निकालना है, बेसिकली कुछ बचा ही नहीं इसमें. तो IS कितना हो जाएगा, वो 12-5 डिवाइड बाय आर व्हिच इज 7/R आ गया. ठीक है, नाउ IL मिनिमम इज 100 मिली एम्पियर और हमारे पास IL मैक्सिमम जो है दैट्स बेसिकली 500 मिली एम्पियर. सो अगर हम देखें कि IS को क्या ले सकते हैं, IZ मिनिमम प्लस IL मैक्सिमम विच इज इक्वल टू 0 प्लस IL मैक्सिमम. IL मैक्सिमम कितना है पास 500 मिली एम्पियर, तो आपके पास IS कितना हो जाएगा 500 मिली एम्पियर. तो हमें कह सकते हैं दिस इज इक्वल टू 7/R फ्रॉम हियर. ठीक है, तो R कितना हो जाएगा 7/500 मिली एम्पियर, दिस विल बी इक्वल टू 14 ओम्स. सो R विल बी इक्वल टू 14 ओम्स. तो दिस इज द आंसर. अगर कुछ दे नहीं रखा आपको क्वेश्चन में और आपको लगता है कि बहुत जरूरी है तो आपको वो 0 अज्यूम करके चलना है. जैसे इस केस के अंदर Zener का नी करंट आपको नहीं दे रखा और आइडियल बोल रखा है, तो RZ विल बी इक्वल टू 0 और IZ नी विल बी इक्वल टू 0. Let's have a look at the next question. Now, a question de rakha hai ki in the circuit shown below, Zener diode has a breakdown voltage of 10 volts. So, we are given VZ as 10 volt. Okay. Load current as 10 milliampere. So, aapko constant load current di gai hai. We are not varying load current. And this is given to us as 10 milliampere. If the supply voltage is varied from 30 volt to 50 volt. Now, इस केस के अंदर हम लोग supply voltage को vary कर रहे हैं और कुछ vary नहीं कर रहे हैं. Last case में हम लोगों ने IL को vary किया था. Okay, calculate the value of resistance of RS such that the output remains regulated. हमें RS की value बतानी है, हमें उसकी RS की value बतानी है. ठीक है, तो हमारे पास जो दे रखा है IZ minimum जो आपको नी करंट दे रखी है वो आपको 1 मिली एम्पियर दे रखी है. ओके, पहले एंड VS को वेरी कर रहे हैं, वो 30 टू 50 वोल्ट पे वेरी कर रहे हैं. ठीक है, प्रॉपर ऑपरेशन के लिए मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि IS शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू IZ minimum प्लस IL. ओके, इससे तो बड़ा ही होना चाहिए. सो हम यहाँ लिख सकते हैं कि IS मस्ट बी ग्रेटर देन इक्वल टू IZ minimum will be equal to 1 milliampere plus IL is 10 milliampere. This should be equal to 11 milliampere. So IS minimum, हमें बस क्या आ गया कि IS minimum will be equal to 11 milliampere. Understand? So IS minimum is also equal to VS minus VZ by RS, which is in this case, okay. So this will be equal to VS minus VZ. Now VZ kitna hai? Stell upon 10 upon RS. Okay. So dono equations ko agar hum equate karte hain, to we can say that VS minus VZ upon RS must be greater than equal to 11 milliampere. Koi problem nahi.
RS should be less than equal to VS minus VZ upon 11 milliampere. अब इसमें केसेस बनाते हैं. इफ हमें उससे पूछा क्या गया है, हमें पूछा गया है कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस आर एस सच दैट आउटपुट रिमेन्स रेगुलेटेड. इफ वी एस इज इक्वल टू 30 वोल्ट, वी एस मिनिमम जो लेते हैं, तो आर एस जो होगा शुड बी लेस देन इक्वल टू 30 माइनस 10 अपॉन 11 मिली एम्पियर. दिस विल बी इक्वल टू 20 बाई 11 एंड दिस कम्स आउट टू बी, दिस बेसिकली सेज आर एस शुड बी less than equal to 1.818 किलो ओम. ओके, अगर हम आर एफ को, इफ वी एस को लेते हैं 50 वोल्ट, वी एस को लेते हैं 50 वोल्ट, तो आर एस शुड बी लेस देन इक्वल टू 50 माइनस 10 ओवर 11 विच इज 40 बाय 11 विच इम्प्लाइज दैट आर एस शुड बी लेस देन और इक्वल टू 3.636 किलो ओम. अब यहाँ पे ध्यान से समझने वाली बात है कि हमें, हम इनमें से कौन सी आर एस की वैल्यू चुने, कौन सी वैल्यू आर एस की वैल्यू चुने. हमें चुनना है इन दोनों का इंटरसेक्शन, क्योंकि आर एस यहाँ से आर एस की कंडीशन आ रही है कि 1.818 किलो ओम से छोटा होना चाहिए, और यहाँ पे कंडीशन आ रही है कि 3.6366 किलो ओम से छोटा होना चाहिए. तो कौन सी ऐसी पर्टिकुलर रेंज है जिसमें दोनों ही वैल्यू दोनों ही रेंज इसको सेटिस्फाई करेगा, वो होगा इंटरसेक्शन ऑफ द टू, which is the minimum of the two. So we have to select the minimum of the two. So RS should be less than or equal to 1.818 kilo ohm. तो ये आपका आंसर हो जाएगा. हमें इन दोनों में से minimum of the two चुनना है. Okay? So, इसमें से मैं आप नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इन अ ज़ीनर शंट रेगुलेटर मैक्सिमम आरएस इज कैलकुलेटेड बाय कंसिडरिंग मिनिमम सप्लाई वोल्टेज and minimum zener current. Okay, minimum supply voltage and minimum zener current. So understand. Second point, minimum RS is calculated. Minimum RS is calculated by considering maximum supply voltage and maximum Zener current. Understand? इसी concept पे based 2018 गेट में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है और बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है. इफ somebody इज नॉट एबल टू गेट द रियल एसेंस ऑफ व्हाट आई हैव टॉट जस्ट नाउ, यू कैन नॉट सॉल्व द क्वेश्चन. इट इज वेरी वेरी इज दैट इंपॉर्टेंट, इज दैट गॉप स्मैकिंग. सो लेट्स मूव टू दैट क्वेश्चन. वो क्वेश्चन करते हैं सॉल्व. ओके, ये क्वेश्चन है जो कि गेट 2018 में पूछा गया था. The circuit shown is used to provide a regulated voltage 5 volt across 1 kilo ohm resistor. ठीक है, आपको दिया गया है कि जो 5 volt है वो of course ये बात है 1 kilo ohm resistor के across 5 volt दिया गया है regulated voltage. Assume that the Zener diode has a constant reverse breakdown voltage for a current range starting from a minimum required Zener current. IZ minimum आपको दे रखा है 2 milliampere. आपको दे रखा है IZ minimum 2 milliampere. ठीक है, टू इट्स मैक्सिमम काउंटर पार्ट द इनपुट वोल्टेज वी टी. अब आपके सोर्स वोल्टेज वी टी वेरी करी जा रही है, जैसे ही हमने लास्ट एग्जाम्पल में देखा था कि उसमें भी सोर्स वोल्टेज वेरी की गई थी. बिटवीन में वेरी बाय 5% फ्रॉम इट्स नॉमिनल वैल्यू ऑफ 6 वोल्ट. नॉमिनल वैल्यू जो आपका वी टी का दे रखा है वो 6 वोल्ट है, और वो 5% वैल्यू से वो वेरी कर सकती है.
The resistance of the diode in its breakdown regions is negligible. RZ आपको negligible दे रखा है. The value of R and the minimum required power rating of the diode respectively are, आपके options हैं 186 ohms and 10 milliwatt, B 100 ohm and 40 milliwatt, C 100 ohm and 10 milliwatt and D 186 ohm and 40 milliwatt. This is one of the most confusing questions to be asked from the Zener diode concepts. अगर आपको concept clear नहीं है, तो आप इसको solve नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें multiple options सही आ रहे थे, और उनमें से एक गलत था, एक सही था, और बहुत confusing है, और बहुत ही बेहतरीन सवाल है, चलो इसको solve करते हैं. हमारे पास IS, IZ minimum 2 milliampere दे रखा है, वो मैंने लिख दिया. अब पता है कि IS क्या होता है, it should be greater than equal to IZ minimum plus IL, ठीक है. अब यहाँ से बता सकते हैं कि IL कितना हो जाएगा, हम बता सकते हैं कि IL will be equal to 5 divided by 1 kilo which is equal to 5 milliampere because VZ कितना है 5 volt है और resistance RL is 1 kilo ohm, तो IL कितना हो जाएगा, IL कितना हो जाएगा 5 milliampere, ठीक है. So हम लिख सकते हैं कि IS should be greater than equal to IZ minimum which is 2 plus 5 which is equal to 7 milliampere, ठीक है. तो IS minimum जो लिख सकते हैं that should be equal to 7 milliampere, understand. अब देखते हैं दूसरा point, जो VS है वो आपका vary कर रहा है 6 volt plus minus 5% of 6 volt. तो हम कह सकते हैं कि VS maximum, VS की maximum value कितनी हो जाएगी, 6 plus 0.05 of 6 which is 6.03 volt, okay. और जो VS minimum होगा that will be equal to 6 minus 0.05 into 6 which is 5.7 volt. यहां से बहुत clearly पता लग रहा है कि VS maximum is this, VS minimum is this. Now, अब जो बहुत important part है, जहां से confusion शुरू होती है, R will be equal to VS minus VZ upon IS, okay? हम ये लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? हमने अभी कुछ concept पढ़े थे कि maximum resistance निकालने के लिए, अगर RS maximum निकालना है, by default हमें हमेशा maximum resistance ही निकालना होता है, because इतने resistance के लिए हम output regulate कर सकते हैं. So, R जो होगा मैक्सिमम कब निकलेगा, जब ये VS मिनिमम होगा माइनस VZ एंड IZ मिनिमम होगा. IZ मिनिमम कब होगा, जब IZ मिनिमम होगा तो IS मिनिमम होगा, अंडरस्टैंड. मैंने अभी कुछ ही देर में पहले बात की थी कि R मैक्सिमम सोर्स रेजिस्टेंस कब निकल सकता है, जब आपका सोर्स वोल्टेज मिनिमम हो, व्हिच इज बेसिकली VT हियर, VS इज इक्वल टू VT हियर, एंड जब VS मिनिमम हो और IZ मिनिमम हो, Zener करंट मिनिमम होगा तो IS मिनिमम होगा. सो R विल बी इक्वल टू VS मिनिमम इज 5.7 माइनस VZ. VZ कितना है, 5 अपॉन IS मिनिमम. IS मिनिमम कितना है, अभी हमने निकाला ही था, IS मिनिमम इज 7 मिली एंपियर, ठीक है. सो यहां से हमारे पास क्या आ गया, 100 ओम. सो R विल बी इक्वल टू 100 ओम. कुछ लोग क्या करते हैं कि यहां पे IS मिनिमम डाल देते हैं और VS मैक्सिमम रख देते हैं. VS मैक्सिमम 6.3 माइनस 5/7, उससे आंसर आता है 186 ओम्स जो कि इस ऑप्शन में दे रखा है. तो कंफ्यूजिंग है, ये ध्यान रखना है आपको हमेशा. अब चूंकि और कोई केस बचा ही नहीं है, हमारे पास IS मिनिमम ही बचा, और ये भी देख सकते हो कि क्वेश्चन में हमारे पास IZ मैक्सिमम नहीं दे रखा है. IZ मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम अलाउड करंट थ्रू द डायोड, वो भी नहीं दे रखा है. तो हमें ये लेके चलना है कि IS मिनिमम एंड VS मिनिमम, तो R विल बी इक्वल टू 100 ओम. तो इससे इस केस में हम देख सकते हैं कि आपका A ऑप्शन और D ऑप्शन तो एलिमिनेट हो ही गए हैं, बस C और B ऑप्शन बचे हैं, अब वो निकालना है. नाउ फॉर R इज इक्वल टू 100 ओम के लिए, R इज इक्वल टू 100 ओम के लिए हम लोग इसकी हेल्प से हम IS मैक्सिमम निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हैं. नाउ हम कह सकते हैं कि IS मैक्सिमम विल बी इक्वल टू VS मैक्सिमम माइनस VZ अपॉन R. इस रेजिस्टेंस वैल्यू के लिए IS मैक्सिमम
will be equal to Vs maximum minus Vz upon R. ठीक है ना, R और कैसे निकल सकता है, Vs maximum by Is maximum, Vs maximum minus Vz upon Is maximum. So Vs Is maximum will be equal to Vs maximum by minus Vz upon R. So हम ये क्या लिख सकते हैं, Vs maximum कितना है, 6.3 minus 5 divided by R is 100 ohm. So Is maximum कितना आ जाएगा, 1.3 divided by 100 which is 13 milliampere. यहां से हमारे पास आ गया Is maximum. अब Is maximum की हेल्प से हम लोग निकाल सकते हैं Iz maximum. Now we know that Is maximum will be equal to Iz maximum plus IL. हमने ये क्वेश्चन पढ़ी तो थी कि Is should be less than equal to Iz maximum plus IL. ठीक है, so Is maximum दे रखा है तो Iz maximum निकलाएगा. Iz maximum will be equal to Is maximum minus IL. So Is maximum पता है कितना है, 13 minus 5 which is 8 milli ampere. So हमें पास आ गया Iz maximum. ठीक है, हमें पास Iz maximum भी आ गया. अब minimum power rating मतलब क्या हो गया, power dissipation, maximum allowed power dissipation is minimum power rating, जैसे मैंने last class में बताया था, will be equal to Vz into Iz maximum. Maximum power, minimum power rating or maximum power dissipation, Vz will be equal to 5 volt into Iz maximum, निकाला है 8 milliampere 10 to the power minus 3, 40 milliwatt. So power dissipation will be equal to 40 milliwatt. So तो आपका ऑप्शन क्या निकला, बी ऑप्शन निकला. हमारे पास रेजिस्टेंस आई 100 ओम की और पावर डिसिपेशन आई 40 मिलीवॉट. सो आपका ऑप्शन जो निकलेगा, दिस विल बी द आंसर, दिस इज द आंसर. दिस वाज अ 2 मार्क क्वेश्चन इन द गेट 2018 एग्जामिनेशन कैरिंग -0.66 नेगेटिव मार्किंग. और ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है गेट की तरफ से. ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं. If the Zener diode shown in the figure, the Zener voltage at knee is 7 volt. So, हमें पास Vz दे रखा है, which is 7 volt. It will remain constant. The knee current is negligible. तो हमें पास Iz minimum जो दे रखा है, that's 0 ampere. And the Zener dynamic resistance is 10 ohm. So, हमें पास Rz भी दे रखा है, अब is 10 ohm. If the input voltage Vi ranges from 10 to 16 volt, आपको जो input voltage की range है, वो 10 to 16 volt तक vary कर रहा है. The output voltage Vo ranges from, जो output voltage ranges from 7 to 7.29, 7 to 7.14 to 7.29, 7.14 to 7.43 and 7.29 to 7.43. अब चूंकि इसमें आपको resistance भी दे रखा है, आपका dynamic resistance भी दे रखा है, तो we have to replace the Zener diode with this equivalent circuit, So हमें जो equivalent circuit बनेगा, वो कुछ ऐसा बनेगा, ये vary कर रहा है, this is basically 200 ohm. मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि Zener डायोड को अगर हमें रिप्लेस करना है तो उसके वोल्टेज, सो वी कैन रिप्लेस इट लाइक दिस. ओके, अगर नॉर्मल Zener रेजिस्टेंस नहीं होता, Rz इज इक्वल टू 0 होता, तो सिर्फ हम इसको Vz से रिप्लेस करते. ठीक है, दिस इज बेसिकली योर Rz, दिस इज बेसिकली योर Vz, दिस इज द आउटपुट वोल्टेज Vo. ओके, सो Vz कितना दे रखा है, 7 वोल्ट्स का दे रखा है और Rz है 10 ohm. ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो करंट, चूंकि लोड नहीं है, Is will be equal to Iz. सो हम कह सकते हैं Is will be equal to Iz, हम ये तो कह ही सकते हैं. ठीक है, तो हम कह सकते हैं Is will be equal to Vi minus Vz upon 200. सॉरी, ये नहीं, हम इसको लिख सकते हैं कि Is will be equal to Vi minus Vo upon 200. ठीक है, और जब हम इसमें KVL लगाते हैं, तो we can say that Vo minus Is Rz minus Vz will be equal to 0. So Vo will be equal to, उस लूप की KVL से हमें क्या मिलता है कि जो Is है, और क्या रह सकते हैं हम लोग, Vi minus Vz upon 210. ठीक है, 210 कैसे लिख लिया हमने, कि चूंकि resistance will add up ना, 200 plus 10 ohm, क्योंकि 210, so Vi minus Vz
अपॉन 210, तो ये एक ISE हो गया। और जो बाहर वाले लूप में, यहाँ पे भी हमने एक लूप केवीएल लगाते हैं आउटर लूप में, सो वी गेट VO माइनस ISRZ माइनस VZ इज इक्वल टू जीरो। सो फ्रॉम हियर वी गेट VO एज VI माइनस VZ अपॉन 210 विच इज IS इंटू RZ प्लस VZ, ठीक है। हमने इसको यहाँ पे प्लग इन कर दिया, IS की वैल्यू विल इज इक्वल टू VI माइनस VZ अपॉन 210, ठीक है। सो नाउ अब हमें निकालना है कि आउटपुट वोल्टेज की रेंज, जो VO मिनिमम कब होगा, जब VO जो है वो आपका मिनिमम कब होगा, व्हेन VI विल बी मिनिमम। सो VI विल बी मिनिमम माइनस VZ अपॉन 210 इनटू RZ प्लस VZ। सो VO मिनिमम कितना है मेरे पास, 10 माइनस 7 अपॉन 210 इनटू RZ, RZ इज 10 प्लस VZ इज 7, सो वी गेट 7.14 वोल्ट। सो आपके पास VO मिनिमम जो आ गया, दैट्स इक्वल टू 7.14 वोल्ट। नाउ VO मैक्सिमम निकालना है, सो VO मैक्सिमम विल बी इक्वल टू VI मैक्सिमम माइनस 7 वोल्ट अपॉन 210 इंटू RZ, RZ इज 10 प्लस 7। VI मैक्सिमम कितना है, 16, दिस विल बी 16। सो इफ यू सॉल्व, जब सॉल्व करोगे वी गेट 7.43 वोल्ट VO मैक्सिमम। जो आपका आउटपुट वोल्टेज है वो कहाँ से कहाँ तक वेरी करेगा, 7.43 मैक्सिमम तक एंड 7.14 वोल्ट। आपकी रेंज आउटपुट वोल्टेज की ये आ जाएगी। कौन सा ऑप्शन है वाला, ये आपका ऑप्शन है सी। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। नाउ लेट्स हैव अ लुक एट वन मोर क्वेश्चन। In the circuit shown, Zener diodes are ideal and breakdown voltages VZ1 is 30 volts and VZ2 12 volts. Make a correction. That's basically 20 volt and VZ2 is 12 volts. Calculate the output voltage. हमें output voltage निकालना है। अब यहाँ पर देखो, ये दो diode वाला case है। इसको हमें कैसे करना पड़ेगा? मैं ऐसा मेथड आपको बाद में ही बताऊंगा कि मल्टीपल डायोड, जैसे क्लिपर क्लैंपर जब हम सर्किट सॉल्व करेंगे तो इसमें मल्टीपल डायोड सर्किट्स होंगे, तो उसको सॉल्व कैसे करना है। मेथडोलॉजी ये है कि सबसे पहले लेट द डायोड्स बी ऑफ और यू कैन से ओपन सर्किटेड। लेट से ऑल द डायोड्स बी ओपन सर्किटेड। सो आपको नेट जो सर्किट दिखेगा वो कुछ इस तरह से दिखेगा, ठीक है। आपका जो सर्किट दिखेगा, नेट सर्किट, जब हम ये केस को कंसिडर करेंगे तो वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। दिस इज 1 किलो ओम। अब यहाँ पे हमें देखना है कि कौन सा डायोड आपका रिवर्स बायस में तो है पर वो भी ब्रेकडाउन में भी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। अब हम निकालते हैं, लेट से इस नोड को कंसिडर करते हैं ए, इस नोड को कंसिडर करते हैं बी। अब यहाँ पे हम वोल्टेज निकालते हैं वी ए जी, लेट से दिस नोड इज जी ग्राउंड। सो लेट्स ट्राई टू, हमें लेट्स ट्राई टू फाइंड आउट वी ए जी। वी ए जी विल बी इक्वल टू 40 into 1 divided by 1 plus 2 which is 40 into 2 sorry we are finding a VAG। नॉर्मल वोल्टेज डिवाइडर सर्किट है तो आएगा कितना, 26.66 वोल्ट। अब यहाँ देख सकते हैं कि हमेशा अगर जिस डायोड की ब्रेकडाउन वोल्टेज ज़्यादा दे रखी है, 20 वोल्ट VZ1 की 20 वोल्ट है, VZ2 की 12 वोल्ट है, तो हमेशा ज्यादा वाले को फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले कंसिडर किया जाएगा क्योंकि उसका इफेक्ट ज्यादा होगा छोटे वालों पर भी। तो VAG इज 26.66। अब 26.66 20 वोल्ट से ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब है कि VZ1 इज इन ब्रेकडाउन रीजन। सो वी कैन से सिंस VAG इज ग्रेटर देन VZ1, सो Z1 Zener diode इज इन ब्रेकडाउन। सो इसको इसके इक्विवेलेंट वोल्टेज से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसको हम उसके इक्विवेलेंट वोल्टेज से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दिस इज 40 वोल्ट, दिस इज 1 किलो ओम एंड नाउ वी हैव रिप्रेजेंटेड इट विद इट्स इक्विवेलेंट सर्किट विच इज VZ1 विच इज इक्वल टू 20 वोल्ट। दिस इज 1 किलो ओम। अब हमें ये भी देखना है कि इससे Z2 पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, इससे Z2 पे क्या अफेक्ट पड़ेगा। नाउ
इससे Z2 पे क्या इफेक्ट पड़ेगा. नाउ VBG कितना हो जाएगा आपका 20 into 1. दिस VBG विल बी इक्वल टू 20 into 1 डिवाइड बाय 1+1 विच इज इक्वल टू 10 वोल्ट. अब यहाँ पे जो वोल्टेज आ रहा है VBG पे 10 वोल्ट आ रहा है. सिंस VBG इज लेस देन VZ2 विच इज इक्वल टू 12 वोल्ट्स. सो Z2 जीरो डायोड इज रिवर्स बायस्ड एंड नॉट इन ब्रेकडाउन. सो Z2 विल रिमेन ओपन सर्किटेड. सो यही आपका फिर नेट डायग्राम बनेगा, नेट सर्किट बनेगा. सो हम लोग आउटपुट वोल्टेज VO विल बी इक्वल टू व्हाट. आउटपुट वोल्टेज VO विल बी इक्वल टू VBG विच इज इक्वल टू 10 वोल्ट. सो 10 वोल्ट आपका आंसर होगा. बाय चांस अगर 10 वोल्ट आपका Zener Z2 से कम आता तो वो भी एक्टिव में आ जाता, वो भी आपका ब्रेकडाउन में आ जाता, तो जो आउटपुट वोल्टेज होता वो VZ2 के बराबर होता. बट ऐसा इस केस में नहीं है. ये कुछ थे काफी अच्छे एग्जांपल्स Zener डायोड पे जो कि पूछे जाते हैं. मैं आपसे अनुरोध करता हूँ, आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज डू मोर एंड मोर प्रॉब्लम्स ऑन दिस, बिकॉज ये क्वेश्चंस ऐसे बहुत ट्रिकी पूछे जाते हैं. जैसे मैंने आपको दिखाया गेट 2018 में बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है इसी कंसेप्ट से. सो इन कंसेप्ट को अच्छी तरह से दिमाग में बिठा लो और सॉल्व करो. अब कुछ कंसेप्ट है, लेट्स डिस्कस दोस कंसेप्ट. कुछ नोट पॉइंट है जो कि मैं आपको चाहता हूँ कि लिखो नोट. अगर मान लो कि आपका सर्किट कुछ इस तरीके से है, आपके दो Zener डायोड यहाँ पे मान लो कि रेजिस्टेंस कोई एक R है और दो Zener डायोड्स आपके सीरीज में कनेक्टेड हैं, जिनका लेट्स से ब्रेकडाउन वोल्टेज जो है Zener वोल्टेजेस VZ1 एंड VZ2, ठीक है, कुछ आपके ऐसे वोल्टेजेस दे रखे हैं, तो उस केस में क्या एनालिसिस करनी होगी. सो इफ two Zener diodes are connected in series as shown, okay, then both will be in breakdown if and only if VI is greater than VZ1 plus VZ2. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है. अगर VI जो है VZ1 plus VZ2 से बड़ा है तो दोनों ही ब्रेकडाउन रीजन में होंगे. इफ VI इज लेस देन VZ1 plus VZ2 देन नो डायोड विल बी इन ब्रेकडाउन. Understand? ठीक है. सो अभी हमने Zener डायोड के बारे में काफी कुछ पढ़ा है, तो हम देखते हैं कुछ इसके डिसएडवांटेजेस. लेट्स बेसिकली जॉग डाउन सम डिसएडवांटेजेस ऑफ Zener डायोड एज अ शंट रेगुलेटर. सो डिसएडवांटेजेस ऑफ Zener डायोड एज अ शंट रेगुलेटर. ओके, सब कुछ डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं. सो पहला डिसएडवांटेज क्या है कि इट हैज फिक्स्ड वोल्टेज. आपका आउटपुट वोल्टेज तो उतना ही रहेगा VZ के बराबर, इट हैज फिक्स्ड वोल्टेज, कैन नॉट बी वेरी. दूसरा, आउटपुट वोल्टेज can vary with temperature because VZ is temperature dependent. आपका Zener वोल्टेज जो है वो आपका टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है, इसलिए दैट कैन चेंज. सो आउटपुट में फ्लक्चुएशन और वेरिएशन आ सकती हैं, विच वी डू नॉट वॉन्ट. अ लार्ज चेंज
a large change in IL causes an equal and opposite change in IZ in IS क्योंकि आई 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 इन सॉरी इन आई जेड आपका आई एस चूंकि सेम रहना चाहिए तो आई जेड में इक्वल एंड अपोजिट चेंज होगा. एज अ रिजल्ट आउटपुट वोल्टेज कैन वेरी बाय कंसिडरेबल अमाउंट. सो ये हम कह सकते हैं कि रोबस्ट वोल्टेज रेगुलेटर नहीं है आपका ज़ीनर डायोड शंट रेगुलेटर आपका रोबस्ट नहीं है. दूसरे तरीके का अब हम आते हैं वोल्टेज रेगुलेटर विच इज बेसिकली ओपैम्प कंट्रोल्ड वोल्टेज रेगुलेटर. बहुत ही अच्छा टॉपिक है. लेट्स हैव अ लुक एट दैट. दूसरा जो रेगुलेटर होते हैं बेसिकली ओपैम्प हम बाद में पढ़ाएंगे अच्छी तरह से. ओपैम्प कंट्रोल्ड वोल्टेज रेगुलेटर ओपैम्प कंट्रोल्ड वोल्टेज रेगुलेटर इसका सर्किट डायग्राम देख लेते हैं. ठीक है, एक आपका ओपैम्प होता है विच इज पोलैरिटीज ऐसे होती हैं. दूसरा आपका एक बीजेटी लगा होता है बीजेटी एमीटर आपका उसका यहाँ पे होता है एंड दिस इज हाउ इट इज कनेक्टेड. फिर ये कनेक्शन जो है वो आपकी सप्लाई वोल्टेज पे दी जाती है विच इज बेसिकली वी एस जो कि आपकी फ्लक्चुएशन वाली आती है फिल्टर के आउटपुट पे. और ये आपका यहाँ कनेक्ट किया जाता है दिस इज लेट्स से आर थ्री. ओके, दिस पोटेंशियल दिस इज कनेक्टेड टू वी जेड विच इज एक ज़ीनर डायोड से कनेक्ट किया जाता है. दिस इज प्लस माइनस वी जेड और इसको कनेक्ट किया जाता है एक रेजिस्टेंस आर वन से. यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडर सर्किट बनता है एंड दिस इज कनेक्टेड विद आर टू और ये आउटपुट पे लोड रेजिस्टेंस आर आउटपुट. ठीक है, यहाँ पे आपका आउटपुट वोल्टेज लिया जाता है. दिस इज द बीजेटी वी ओ प्राइम. आप देख सकते हैं दिस इज बेसिकली नेगेटिव फीडबैक है नेगेटिव फीडबैक सर्किट है ये बेसिकली आप देख सकते हैं. तो नेगेटिव फीडबैक में इलेक्ट्रिकली शॉर्ट बेसिकली एक कंसेप्ट आता है. ठीक है, अब इसको हम एनालिसिस करते हैं इस सर्किट को एनालिसिस करते हैं. लेट्स परफॉर्म द एनालिसिस ऑफ दिस सर्किट. नाउ लेट्स से यहां करंट जा रही है आईबी और लेट्स से करंट यहां जा रही है आईसी. दिस करंट इज आईई. बीजेटी के अगर बीटा बहुत ज्यादा है तो वी कैन कंसिडर आईसी इज इक्वल टू आईटी. अब आईसी इज इक्वल टू आई कंसिडर कर सकते हैं अगर आइडियल केस में ले चलें कि बाय डिफॉल्ट हम कंसिडर करते हैं बीटा इज नॉट गिवन कंसिडरिंग बीटा इज लार्ज. सो आईबी को हम जीरो मान सकते हैं और आईसी और आई को आईई को सेम मान सकते हैं. ओके, लेट्स से यहाँ जो वोल्टेज है वो वी टू है. इधर जो वोल्टेज आएगी दैट विल बी इक्वल टू वी जेड और यहाँ वोल्टेज जो है वो है वी टू. ठीक है, सो ये आपका ओवरऑल सर्किट है. हम कह सकते हैं कि जो आईसी है वो कितना हो जाएगा बीटा आई बी अप्रोक्सीमेटली. एक आईसीओ पे भी डिपेंड करता है रिवर्स सैचुरेशन करंट पे भी डिपेंड करता है. वी आर नॉट कंसीडरिंग दैट. ठीक है, और आईई विल बी इक्वल टू वन प्लस बीटा इंटू आई बी ये कंसिडर कर सकते हैं. सो ओके, सो ये जो आउटपुट वोल्टेज है चूंकि बाय डिफॉल्ट हम कंसिडर करते हैं कि ओपैम्प में ओपैम्प के इनपुट में कोई भी करंट नहीं जा रही है. सो यहाँ पे हम वोल्टेज डिवाइडर सर्किट लगा सकते हैं जो आउटपुट वोल्टेज है. सो हम कह सकते हैं कि V2 कितना हो जाएगा VO into R2 by R1 plus R2. V2 will be equal to VO into R2 by R1 plus R2 and that will be equal to VZ. That will be equal to VZ. अब हम देखते हैं इसमें बेसिकली ये कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन है. एक तरीके से हम देख सकते हैं दिस इज अ कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन. सो बेसिकली ये है कि सीरीज ट्रांजिस्टर इज इन कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन.
और कॉमन कलेक्टर का जो वोल्टेज गेन नियरली जो होता है वो 1 के इक्वल होता है, which is also called as emitter follower. Okay, so nearly हम कह सकते हैं कि AV जो है वो 1 के इक्वल है, so it is slightly less than 1. और by default if nothing is given we can say this is let's say IL. हम consider कर सकते हैं IL is nearly equal to IE. IL is nearly equal to IE अगर कुछ दे नहीं रखा है question में, अगर by default हम इसको consider कर सकते हैं. Now if VO increases, it is basically self stabilized stabilization method बोलते हैं इसको. Output voltage negative feedback की वजह से, क्योंकि op-amp की वजह से यहाँ पर negative feedback है, तो जो change होगा output में that will be opposed. So अगर VO increase करता है, VO increase करता है तो V2 आपका increase करेगा. V2 अगर increase करता है तो आपका VZ minus V2 जो है वो आपका क्या होगा, decrease करेगा. VZ minus V2 अगर decrease करेगा तो आपका VO prime decrease करेगा. VO prime this particular voltage VO prime वो आपको decrease करेगा. VO prime अगर decrease करेगा तो आपका IB decrease करेगा. ठीक है, IB decrease करेगा तो आपका IE decrease करेगा. IE decrease करेगा तो आपका IL decrease करेगा. ओके, अगर IL decrease करेगा तो आपका VO decrease करेगा. तो the increase in the output voltage is opposing its change. So the increase in output voltage finally results into decrease in the output voltage. So the output voltage basically, the variations in the output voltage basically opposes the opposite variations in the in its value. जो increase होगा वो decrease करेगा होगा, अगर decrease होगा तो वो increase होगा. तो change को oppose करेगा हमेशा. ठीक है, so the initial, and this is due to negative feedback की वजह से ये हो रहा है, क्योंकि op-amp आपका negative feedback में connected है. so the initial increase in output gets cancelled by a subsequent decrease in the output. Thus, net change in output will be zero or output voltage remains constant, and that's what we want. Zener diode में अगर IL change करता है तो there will be subsequent change in the Zener current. Zener current में अगर change करेगा, so Zener current में अगर change आएगा, so output voltage can vary by considerable amount. ठीक है, large change in IL causes equivalent positive change in IZ. As a result, the output voltage में भी variations आएंगे. Output voltage जो होता है वो basically Zener voltage है, and it is dependent on temperature. So temperature change करेगा तो आपके output Zener voltage में change आएगा, तो consequently जो आपके output voltage में भी change आएगा, which we do not want. So यहाँ पे output voltage जो है वो constant है. That's a very good point over the Zener shunt regulator. Similarly, this is all due to negative feedback. Op-amp जो है वो negative feedback में connect किया गया है, so which is responsible for the regulation. This responsible for regulation. ठीक है, so let's have a look at the calculation of VO. Since ये basically आपको negative feedback में है, so हम लोग short circuit analysis कर सकते हैं op-amp का. We can consider V plus is equal to V minus, which means that V plus पे VZ है, is equal to V2, which is equal to VO into R2 by R1 plus R2. So हम कह सकते हैं, this implies that VO is nearly equal to
is nearly equal to Vz into 1 plus R1 by R2. चूंकि नेगेटिव फीडबैक में है, जो आपका डिफरेंस वोल्टेज होगा, जो वोल्टेज डिफरेंस होगा, वो आपका जो आपका ओपैम्प होगा, दैट विल वर्क इन द लीनियर रीजन. लीनियर रीजन में काम करता है डिफरेंस ऑफ द टू वोल्टेजेस, डिफरेंस बिटवीन द टू टर्मिनल्स ऑफ द ओपैम्प विल बी नेग्लिजिबल, विल बी नियरली जीरो. ठीक है. सो इफ अ वेरिएबल वेरिएबल रेजिस्टर If a variable resistor is used in place of R1 or and R2, output voltage can be varied. Okay, that's all, folks. I'm stopping this lecture here. This lecture was very, very important and very, very exhaustive. I had given you some illustrative examples on the Zener regulator. Please go through the concepts very carefully and try to understand each and every nuance of what I taught in this lecture. Try to solve more questions based on these concepts. Thank you very much.